नमस्ते दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि अंतरिक्ष में ये चमकते सितारे कैसे बनते हैं? आज हम इस दिलचस्प सफर पर चलेंगे और देखेंगे एक तारे का जन्म। स्पेस के इस अंधेरे में धूल और गैस के बादल एक साथ आते हैं, जिसे हम नेबुला कहते हैं। ग्रेविटी इन बादलों को खींचती है, जिससे प्रेशर बढ़ता है और धूल गर्मी में बदलने लगती है, और फिर इस दबाव से जन्म होता है एक नए सितारे का, जो करोड़ों सालों तक चमकता रहता है।